हनुमान जी का एक ऐसा मंत्र बताने वाला हूँ जिसको रात को सोने से पहले अगर तुम सुनते हो तो तुम्हारी लाइफ की सारी ही प्रॉब्लम जल्द ही खत्म हो जाएगी। और जो तुम्हारे मन में डर रहता है, जो तुम ओवर थिंक करते हो, जो तुम्हारे माइंड में नेगेटिव ख्याल आते हैं, वो सब भी खत्म होते दिखेंगे। और ये सब हो उसके लिए तुम्हें सिर्फ इतना ही करना है कि जब भी तुम सोने जाओ इन 5 से 6 लाइनों को जरूर सुनो। ध्यान रहे तुम्हें सिर्फ सुनना है, गाना नहीं। ये रही वो लाइन है। ओम चम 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 चपल चलंता, ओम हनु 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 हनुमंता, ओम हम हाग देव कपि चंचल, ओम सम सम सहमी परा निखल दल। अपने जन को तुरत उबारो, सुमिरत होए आनंद हमारो। यह बजरंग बाण जहि मारे, ताहि कहो फिर कौन उबारे।